ये वर्लपुल का सेमी वॉशिंग मशीन का स्पिन वाला 2 मिनट से ज्यादा नहीं चलता है, इसको जितना भी घुमा फिरा कर ले, ऐसा कस्टमर का कहना है। तो इसमें पहले से ही कपड़ा डाला हुआ है, अब इसको चालू करेंगे 10 मिनट में सेट करके। तो देखिए अभी चालू कर दिए हैं, अभी चालू किए हुए लगभग 2 मिनट हुआ है और देखिए टाइमर 3 पे आ गया है। पूरा 5 मिनट चलने के बाद बंद हुआ है, पर 10 मिनट में सेट करके चलाए थे, बस 5 मिनट ही चला है, तो इसका टाइमर खराब है, वो चेंज करना पड़ेगा। टाइमर खोलने से पहले मेरा नजर इसके अंदर गया, देखिए ड्रेन होज में कुछ फंसा हुआ है। देखिए ड्रेन होज में यह मोजा फंसा हुआ था, इसको बाहर निकाल लिए है। टाइमर को खोलने के लिए इसका ऊपर वाला कवर खोल रहे हैं। देखिए ये है स्पिन टाइमर, इसको खोल लिए है, अभी तो नहीं है, कल इसको चेंज करेंगे।